Assalamualaikum and good morning. Sister is ready for the day. Sister just has to put on some perfume to smell it nice, of course. आज के एजेंडा में है आज के एजेंडा में किचन को थोड़ा सा देखना है, मुझे फ्रिज को थोड़ा देखना है बिकॉज फ्रिज बहुत हमारा ओवरलोड हो रहा है and there is like so much left over and probably today is gonna be a leftover day and also शायद आज लॉन्ड्री भी करनी पड़े. अभी I'll just call my mama and then we'll start our day सही से. कोई साहब अपनी ब्रेक टाइम में रील्स देखते हैं. So I am gathering some हिम्मत to make banana bread. बनानी मैंने कल थी but नहीं हो पाया. तो I'll take you along. It's a very easy recipe. I don't remember कि मैंने वो कहाँ से ली थी but it's someone else's recipe, probably somewhere from YouTube. Yeah, I don't know. इस बेबी को हम खाली कर लें. And we are done. अब हम बनाएंगे बनाना ब्रेड and I found the recipe. I use Mariam Hussain की recipe. Her recipes are so good and so easy. This is all we're gonna need. मैंने oven को 350 पे प्री हीट होने के लिए लगा दिया है. These are the things that you're gonna need: tortillas, cheese, tomatoes, salt and pepper. ये मेरे नॉन नेगोशिएबल्स हैं. उसके बाद आप इसमें रेड चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और सब्जियां भी डाल सकते हैं. के ऑन किया, उसमें हल्का सा ऑयल का स्प्रे किया एंड देन यू पुट योर टोर्टिया और इसको थोड़ा फैला लें ताकि आपका ऑयल भी इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए. उसके बाद टॉप इट विद व्हाटएवर चीज़, आइडियली मोज़रेला लाजमी हो. तो इसके ऊपर चीज़ रखी एंड ऑल्सो मेक श्योर कि चीज़ बाहर ना निकले क्योंकि वो जो चीज़ बाहर निकलेगी वो सारा आपका पैन गंदा कर देगा. एंड मोर चीज़. और मैंने ना फ्लेम को लो कर दिया है बिकॉज इट्स टेकिंग मी टाइम टू असेंबल द चीज़. इसमें आप जितनी मर्ज़ी चीज़ डाल सकते हैं, मटर या जो भी सब्ज़ी आपको डालनी है. आप सब्ज़ी नहीं डालना चाहते, बिल्कुल हेल्थी नहीं रहना चाहते, तो वो भी आप कर सकते हैं. उसके बाद जो नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप है नमक. इसके ऊपर नमक छिड़कें जैसे लोग आपके ज़ख्मों में नमक छिड़कते हैं, लेकिन बस कोशिश करें बहुत ज़्यादा ना हो क्योंकि खाना भी आपने खुद ही है. थोड़ी सी काली मिर्च. फिर इसका मुंह बंद कर दें क्योंकि रिश्तेदारों के तो मुंह बंद कर नहीं सकते. इसकी साइड जो हैं वो प्रेस कर दें, प्रेस ऑन द साइड्स एंड दिस इज़ हाउ इट शुड लुक लाइक. सेंटर से मोटा और साइड्स पतली. फिर जब आपको लगे कि नीचे वाली साइड अच्छी तरीके से ब्राउन हो गई है तो आप इसको फ्लिप करें और
दूसरी साइड को ब्राउन करना शुरू करें। और जब दोनों साइड्स आपकी क्रिप्सी हो जाएं और ये चीज़ ऐसे मेल्टी हो जाए तो यू कैन टेक इट आउट। तो ये आप रोटी के साथ बनाएं, पराठे के साथ बनाएं, चपाती के साथ बनाएं, नान के साथ बनाएं। आप इसको हाफ भी कर सकते हैं, बट ये शेयरिंग नहीं होती इसकी, ये आप खुद ही खा लेते होते हैं। And it done. Beautiful. It smells so good. Like, oh my god. Also, it's brown because I added cocoa powder अपनी तरफ से। ये हुक्म अल्लाह made a very, not a very different but like a different braided hairstyle। आजकल मेरा बहुत मूड हो रहा है braids का। I'll show you। ऐसे समर्स आ रहे हैं ना, तो समर्स में बड़ा ब्रेड्स का मुझे सीन लगता है। गुड मॉर्निंग। मैं ऐसे ही सो गई, सोना भी नहीं था मैंने। और अब मैं सोच रही हूँ कि आई शुड मेक पकौड़ाज, जिसको आधे लोग बेसन वाले चिप्स बोल रहे थे। भाई हमारे तो वो पकौड़े ही हैं, बौड़े कहेंगे। हम बनाने लगे हैं मच्छी विद शान का टिक्का मसाला। बताओ ये के साथ बीन्स खाने हैं या आलू? बीन्स, कॉर्न और आलू, पिक वन। वैसे तो दोनों भी हो सकते हैं। तुम फिश किस तरह बना रहे हो? वही टिक्का मसाला वाली? नहीं, लाइक एयर फ्राई कर रही हो, बेक कर रही हो? तुम बताओ क्या खानी है? एयर फ्राई? एयर फ्राई करना बेहतर है। ओके, लेट्स डू एयर फ्राई। ये तो बता दो। हाँ। बीन्स एंड कॉर्न या आलू? अगर एयर फ्राई कर रही हो तो एक ही उसमें पॉट में आलू की कर लो और रोटी कर लो। अच्छा ठीक है। दिस इज अ मिक्स ऑफ चिकन टिक्का मसाला, lime, crushed ginger and garlic. And here I dipped the salmon in vinegar and cold water. ड्राई हो गई। We'll be doing corn, peas and kidney beans, और इसमें there's fish and आलू। Salt, pepper, red chili, garlic powder, lemon pepper, and we'll be using थोड़ी सी टोमेटो पेस्ट। 3 से 4 मिनट बाद I'll just add ये किडनी बीन्स, also known as लाल लोबिया। अरे वाह, क्या बीन्स हैं। मोमेंट ऑफ ट्रूथ। ओह, लुक्स नाइस। इसको ब्रॉयल भी कर देते हैं। पूरी नहीं हुई, लाइक हाँ, हम तो फुल पक्की भी खाते हैं ना। तो आई थिंक हम आलू को थोड़ा फ्लिप करते हैं और इसको और लगा देते हैं। ओह वाओ, ये मुझे भेज देना। नो यस, थोड़े से आलू जल गए गाइस, बट दिस इज व्हाट came out and it looks yummy-licious. So that was it for today's video. I hope you like it. I just hope. इसके अलावा if you want me to record more recipes, like more in-depth, in detailed recipes, तो भी please let me know in the comments. Other than that, I hope you're having a very great, soothing, peaceful, calm Ramadan, जिसमें आपका अल्लाह से कनेक्शन भी बहुत अच्छा बन रहा है, आपके खाना पीना भी चल रहा है, आपका फैमिली टाइम भी चल रहा है। One last thing, don't forget to like and subscribe. And if you already did, this is a big, इससे big हो नहीं सकता, big heart for you. So see you soon again, inshallah, in the next video. तब तक के लिए खुदा हाफिज़।